भाई मैं वीडियो अपलोड करने से पहले यही सोचता हूँ कि मैं इतनी मेहनत से वीडियो डाल रहा हूँ, लोग सब्सक्राइब करेंगे या नहीं करेंगे, लाइक आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन एक बात तो सही है, ये सोचने के बाद भी वीडियो अपलोड करता हूँ, इसी उम्मीद से कि तुम एक लाइक एक सब्सक्राइब जरूर करोगे। मेरा उम्मीदों का गला मत घोटो मेरे भाई।